नमस्कार दोस्तों, टेक ड्रीम्स में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों, जैसा कि प्रॉमिस किया था, आज लेके आया हूँ आप सभी के लिए इंटेल का 8th जनरेशन कॉफी लेक बिल्ड का कॉन्फ़िगरेशन। तो इस वीडियो में जानेंगे इस बारे में। और अगर आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया दोस्तों, नीचे से प्रेस कीजिएगा सब्सक्राइब बटन और उसी के साथ दबाएं नोटिफिकेशन आइकन को भी, नोटिफिकेशन को सबसे पहले पाने के लिए। तो देखते रहिए टेक ड्रीम्स एंड वी विल बी राइट बैक। तो फ्रेंड्स, बिल्ड शुरू करने से पहले बताना चाहूंगा, ये पीसी बिल्ड आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं। इससे गेमिंग परफॉर्मेंस आपको 1080p के ऊपर हाई से अल्ट्रा सेटिंग्स पे आप बहुत ही इजीली किसी भी गेम्स को स्मूथली रन कर पाएंगे। तो आइए शुरू करते हैं दोस्तों इस पीसी बिल्ड को। आ जाते हैं अपने सबसे पहले कंपोनेंट की तरफ दोस्तों, जो कि है हमारा प्रोसेसर। तो दोस्तों, इस बिल्ड में हम जाएंगे इंटेल के कोर i3 8100 प्रोसेसर के साथ, जो कि बेस्ड है इंटेल के कॉफी लेक यानी कि 8th जन आर्किटेक्चर के ऊपर। दोस्तों, जान लेते हैं सीपीयू की स्पेसिफिकेशंस के बारे में। सबसे पहले दोस्तों, फीचर करता है ये सीपीयू 4 कोर्स और 4 थ्रेड्स। उसी के साथ पहली बार ऐसा हुआ है कि इंटेल के कोर i3 सीरीज में आपको हाइपर थ्रेडिंग नहीं मिल रही, उसके बजाय पूरे टोटल 4 कोर्स मिल रहे हैं यहाँ पर आपको, यानी कि क्वाड कोर सीपीयू है एक ये। और उसी के साथ बात करें इसके बेस क्लॉक की, तो दोस्तों 3.6 गीगाहर्ट्ज की आपको दी गई है इसकी बेस क्लॉक, लेकिन टर्बो फीचर यहाँ पर मिसिंग है कोर i3 सीपीयूज में 8th जनरेशन के। उसी के साथ बात करें इसकी कैशे मेमोरी की, तो 6 MB यहाँ पर आपको दी गई है कैशे मेमोरी। और दोस्तों, बताना चाहूंगा बहुत ही अच्छा गेमिंग परफॉर्मेंस देता है ये प्रोसेसर। आप चेक कर सकते हैं इसको वीडियोज में यूट्यूब पे कैसा परफॉर्म करता है ये इन टर्म्स ऑफ गेमिंग। वहीं दोस्तों, बात करें प्राइस की, तो अगर मार्केट से जाके बाय करेंगे तो आपको मिल जाएगा 9000 रुपए में प्रोसेसर बहुत इजीली। वहीं ऑनलाइन की बात करें तो लिंक मेंशन मिलेगा आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। Amazon इंडिया से बाय कर सकते हैं इस प्रोसेसर को, आपको मिलेगा 9900 रुपए में ये प्रोसेसर Amazon इंडिया पे। दोस्तों, इसी के साथ आ जाते हैं अपने मदरबोर्ड की तरफ। तो दोस्तों, यहाँ पर जो इंटेल के 8th जनरेशन सीपीयूज आए हैं, इनमें सिर्फ एक ही दिक्कत अभी तक लोग फेस कर रहे हैं, वो ये है कि अगर आप इनके मदरबोर्ड्स बाय करने जाएंगे तो अभी तक इंटेल ने अपना जो उनके थोड़े सस्ते वाले मदरबोर्ड चिपसेट्स आते हैं वो अभी तक नहीं निकाले इन प्रोसेसर्स के लिए, कॉफी लेक के लिए। तो आपको Z370 जो चिपसेट है मदरबोर्ड का, उसके साथ ही जाना पड़ेगा, जो कि काफी महंगे मदरबोर्ड्स हैं। आपको मिनिमम भी आप देखेंगे तो आपको 9000 रुपए से कम में कोई मदरबोर्ड नहीं मिलने वाला, 9000 में भी शायद ही मिले Z370 चिपसेट का। तो दोस्तों, अब यहाँ पर मदरबोर्ड हम चूज करेंगे गीगाबाइट का Z370M D3H मदरबोर्ड, जो कि दोस्तों फीचर करता है Z370 चिपसेट को, जैसा कि आप नाम में देख ही सकते हैं। और इसी के साथ इसमें मिलता है आपको LGA 1151 सॉकेट, जिसके साथ कंपैटिबल है 8th जन प्रोसेसर्स पूरी तरह। और वहीं बात करें दोस्तों रैम की, तो 4 मॉड्यूल्स आप इसमें लगा सकते हैं और टोटल 64 GB तक की मेमोरी है, ये सपोर्ट करता है DDR4। और उसी के साथ ये मेमोरी ओवरक्लॉकिंग भी सपोर्ट करता है, 4000 मेगाहर्ट्ज तक आप अपनी रैम को भी ओवरक्लॉक कर सकते हैं इस मदरबोर्ड को यूज करते हुए। वहीं दिया जाता है आपको यहाँ पर क्रॉस फायर का सपोर्ट भी, AMD क्रॉस फायर आप यहाँ पर यूज कर पाएंगे इस मदरबोर्ड में। और काफी सारे लेटेस्ट स्पेसिफिकेशंस के साथ आता है। उसी के साथ गीगाबाइट की क्वालिटी, हर कोई जानता है कितने बेहतरीन मदरबोर्ड्स गीगाबाइट मैन्युफैक्चर करता है। वही दोस्तों, बात कर ले इसके प्राइस की, तो आपको मार्केट प्राइस इसका पड़ेगा अराउंड 10,500 रुपीज का। वहीं अगर ऑनलाइन बाय करना चाहते हैं इस मदरबोर्ड को, तो आपको इसके लिए खर्चने पड़ेंगे 12,900 रुपीज। तो मैं आपको यही सजेस्ट करूंगा, एक बार मार्केट में जाएं, वहां से आप इसका रेट जरा ट्राई कीजिए। आपको ऑनलाइन से बहुत सस्ता मिल जाएगा मदरबोर्ड मार्केट में, तो इसे मार्केट से बाय करेंगे। इसी के साथ फ्रेंड्स, आ जाते हैं अपने सबसे इंपॉर्टेंट कंपोनेंट की तरफ, एक गेमिंग पीसी बिल्ड के, जो कि है हमारा ग्राफिक कार्ड। तो यहाँ पर जाएंगे दोस्तों हम MSI के GTX 1060 3GB वर्जन के साथ। और इसका मॉडल नंबर आपको स्पेसिफिकली बताऊं तो ये रहेगा MSI GTX 1060 3GT-OC, यानी कि ओवरक्लॉक्ड वर्जन है, ऑलरेडी फैक्ट्री से ओवरक्लॉक्ड आता है ये, यानी कि इसको आप और ज्यादा पुश कर पाएंगे ओवरक्लॉकिंग में। वही दोस्तों, बात कर ले इसकी स्पेसिफिकेशंस के बारे में, तो फीचर करता है 1152 CUDA कोर्स, जो कि इसको बनाते हैं बहुत ही रिस्पॉन्सिव गेमिंग के अंदर। और रैम की बात करें तो इसमें आपको 3GB GDDR5 मेमोरी आपको दी जा रही है विद 192 बिट कंट्रोलर। और इसकी जो मेमोरी की स्पीड है तो ये 8008 मेगाहर्ट्ज पर क्लॉक्ड है, जो कि सुपर हाई स्पीड है मेमोरी की, यानी कि मेमोरी बैंडविड्थ आपको बहुत अच्छी मिलने वाली है दोस्तों इस कार्ड के अंदर। और वहीं बात करें इसके कनेक्शंस की जो इसमें रिक्वायर्ड है, तो दोस्तों 120 वॉट इसको पावर रिक्वायरमेंट है जो इसको चाहिए अपने लिए खाली। तो सजेस्ट किया जाता है कि एटलीस्ट आप एक अच्छे ब्रांड का 450 वॉट का PSU यहाँ पर लेकर चलें। और ये इसके अंदर आपको बताना चाहूंगा, इसके अंदर 6 पिन मोलेक्स कनेक्टर की भी रिक्वायरमेंट पड़ती है, तो इसलिए आपको एक अच्छा पावर सप्लाई यहाँ पर चाहिए होगा। और वहीं दोस्तों, बात करें इसकी प्राइस की, तो ये ऑनलाइन तो बहुत महंगा मिल रहा है कार्ड, लेकिन आप
इसको मार्केट से जाके बाई कीजिए, आपको 16,500 रुपए में मिल जाएगा। अगर दिल्ली में रहते हैं तो विजिट कीजिए कॉस्ट टू कॉस्ट कंप्यूटर नेहरू प्लेस और वहां से इसे बाई कीजिए, ये रहेगा इसका प्राइस। इसी के साथ दोस्तों आ जाते हैं अपनी रैम की तरफ। तो रैम जैसा कि मैंने पिछले बिल्ड में भी बताया था, इस बिल्ड में भी हम जाएंगे जी स्किल की रिपजॉ सीरीज के साथ, क्योंकि जी स्किल की रैम्स बहुत ऑसम परफॉर्म करती है। आई हैव बीन यूजिंग देम सिंस अ लॉन्ग टाइम, और जहां तक मुझे लगता है कॉर्सर वेंजियंस से भी जी स्किल की रैम बहुत बढ़िया परफॉर्म करती है। तो जाएंगे जी स्किल की रिपजॉ सीरीज के साथ 8GB की DDR4 स्टिक बाय करेंगे 2400 मेगाहर्ट्ज की, जिसको आप थोड़ा ओवरक्लॉक भी कर पाएंगे इस मदरबोर्ड को यूज करते हुए। और मार्केट प्राइस आपको इसका पड़ेगा 8GB के मॉड्यूल का 6400 रुपीज का। तो इसे भी मार्केट से जाकर खरीदें। ऑनलाइन अगर आपके पास एक्सेस नहीं है किसी शॉप का, तब आप ऑनलाइन प्रेफर कीजिए, वरना आई कैन गारंटी यू कि जो चीज आप ऑनलाइन बाय कर रहे हैं उससे बहुत कम प्राइस आपको मिल जाएगा मार्केट के अंदर उसी चीज। इसके बाद फ्रेंड्स आ जाते हैं अपनी हार्ड ड्राइव की तरफ। तो हार्ड ड्राइव चूज करेंगे यहाँ पर मेरी फेवरेट और पूरे वर्ल्ड की फेवरेट हार्ड ड्राइव बजट सेगमेंट के अंदर WD की कैविया ब्लू 1TB के साथ जाएंगे हम यहाँ पर भी। और दोस्तों बताना चाहूंगा हर बार की तरह इस हार्ड ड्राइव में 2 वेरिएंट्स आते हैं। एक आता है 7200 RPM का वेरिएंट, वहीं एक वेरिएंट आता है 5400 RPM का। जो कि दोस्तों हुआ ये था कि जब WDC ने अपनी कैवियार ग्रीन हार्ड ड्राइव्स को बंद किया तो उन्होंने इन्हीं हार्ड ड्राइव्स को मर्ज कर दिया अपनी कैविया ब्लू सेगमेंट के अंदर। तो 1TB तक की जो हार्ड ड्राइव्स आती हैं कैविया ब्लू में 7200 RPM वंस उससे ऊपर जाएंगे तो आपको 5400 RPM में मिलेगी, जो कि काफी स्लो हो जाता है उससे। तो हम जाएंगे 1 TB की 7200 RPM वाले वर्जन के साथ, मार्केट से इसको बाय करेंगे। हमारे को दोस्तों हार्ड ड्राइव मिल जाएगी 2900 रुपए में, यानी कि 2900 रुपीज में आपको 1TB की हार्ड ड्राइव मिल जाएगी मार्केट। इसके साथ फ्रेंड्स आ जाते हैं अपने पावर सप्लाई यूनिट की तरफ। तो दोस्तों पावर सप्लाई यूनिट मैं हमेशा प्रेफर करता हूं एंटेक के, क्योंकि बहुत ही बढ़िया वैल्यू फॉर मनी ब्रांड है। आपको ब्रांड नेम्स के लिए पे नहीं करना पड़ता, यहाँ पर यू पे जस्ट फॉर द क्वालिटी ऑफ द प्रोडक्ट। क्वालिटी बहुत अच्छी होती है एंटेक के प्रोडक्ट्स की, मैं बहुत टाइम से यूज कर रहा हूँ इनके प्रोडक्ट्स को। और दोस्तों यहाँ पर मैं आपको रेकमेंड करूंगा एंटेक का VP500 PC पावर सप्लाई। 500 वॉट्स का ये पावर सप्लाई है, जो कि आपको देता है कंटिन्यूअस पावर एट 82% एफिशिएंसी ऑन मैक्स लोड। तो दोस्तों ये रहेगा मेरा पावर सप्लाई प्रेफरेंस। और इसका प्राइस बात करूं तो मार्केट में आपको 2400 रुपीज में ये मिल जाएगा देखने को पावर सप्लाई। तो जाएंगे इस पावर सप्लाई के साथ। और कई लोग मुझसे पूछते हैं पावर सप्लाई का कि कैन वी गो विद इंटेक्स या जेब्रॉनिक्स या इस तरह का कोई भी ब्रांड। तो दोस्तों जब आप इतना पैसा खर्च रहे हैं अपने बिल्ड के ऊपर, आप खुद देखिए, आप 50,000 रुपीज का बिल्ड यहाँ पर बनाने की सोच रहे हैं, आप इतने महंगे कंपोनेंट्स लगा रहे हैं, आपने हार्ड ड्राइव लगा रखे जिसमें आपका डेटा है, आपकी मूवमेंट्स हैं, फोटोज हैं, मेमोरीज हैं। कैन यू गाइस अफोर्ड टू लूज सच प्रीशियस डेटा जस्ट थोड़े से पैसे बचाने के लिए? तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा प्लीज एक अच्छे ब्रांड का पावर सप्लाई लीजिए। जितने भी इंडिया में हमारे को पावर सप्लाईज मिलते हैं सस्ते ब्रांड्स के, वो दोस्तों चाइना से इंपोर्ट किए जाते हैं। उनके अंदर बहुत चीप क्वालिटी के कंपोनेंट्स यूज किए जाते हैं और वो जितनी पावर आपको उस पर प्रॉमिस्ड होती है उसकी हाफ भी ढंग से नहीं देते। तो प्लीज किसी अच्छे रेप्यूटेड ब्रांड के पावर सप्लाई को बाय कीजिए। दोस्तों अब आ जाते हैं अपने गेमिंग कैबिनेट की तरफ। दोस्तों यहाँ पर जाएंगे हम सर्कल की CC821 प्राइम गेमिंग कैबिनेट के साथ, जो आती है 5 LED फैन के साथ। 2 आपको दिए जाते हैं फ्रंट पे इंटेक के लिए और 2 आपको दिए जाते हैं टॉप पे एग्जॉस्ट के लिए, और उसी के साथ एक फैन दिया जाता है आपको पीछे एग्जॉस्ट के लिए। अब ये कैबिनेट इसलिए क्योंकि अगर आप कोई भी कॉर्सेर का कार्बाइड स्पेक सीरीज या कोई कैबिनेट बाय करेंगे आपको ऑलमोस्ट सिमिलर प्राइस की मिलेगी, लेकिन दोस्तों वहां पे आपको 5 LED फैंस नहीं मिलेंगे, सब में आपको एक ही LED फैन दिया जाएगा। तो आप एक चीज सोचिए, अगर आप LED फैन मार्केट से बाय करने जाएंगे 120 mm का, तो आपको सस्ते से सस्ता भी लगा के चले तो 300-400 रुपए से कम तो मिलने नहीं वाला। तो अगर आप 5 फैन की कॉस्ट लगाएं तो आपको 2000 रुपए के तो फैंस ही पड़ गए। तो अगर आप फ्यूचर में उतने फैंस और ऐड कर सकते हैं इतने पैसे खर्च के, तो आप चले जाइए कॉर्सेर कार्बाइड स्पेक के साथ। बहुत ही ऑसम कैबिनेट है, बिल्ड क्वालिटी बहुत अच्छी है। लेकिन अगर फ्यूचर में आप दोस्तों उतना इन्वेस्ट नहीं कर सकते तो आप इसी कैबिनेट के साथ दोस्तों जाएंगे इस कैबिनेट के साथ इस पीसी बिल्ड में। और बहुत ही अच्छी कैबिनेट है। आपको यहाँ पर ड्राइव के लिए इंस्टॉलेशन बेस मिलते हैं, जो कि खाली स्लाइड करने से आपकी हार्ड ड्राइव इंस्टॉल हो जाएंगी, आपको उनको स्क्रू करने की जरूरत नहीं है। और सिमिलर इस वीडियो DVD राइटर्स, उनको भी आप सीधा अंदर पुश कीजिए, लॉक मैकेनिज्म से इसे लॉक कीजिए और आप इसे यूज कीजिए। अगर इस कैबिनेट को आप और डिटेल में जानना चाहते हैं तो आपको इसका डिस्क्रिप्शन लिंक में मेरा वीडियो का एक लिंक मिल जाएगा और वहीं ऊपर आपको कार्ड के थ्रू भी मिल जाएगा, आप जान सकते हैं इस कैबिनेट के बारे में और उस लिंक से। और वहीं प्राइस की बात करें तो इसे बाय करेंगे Amazon इंडिया से, आपको 3300 रुपीज में दोस्तों कैबिनेट मिल जाएगी देखने को। दोस्तों ये था आज का हमारा कॉफी लेक पीसी बिल्ड, जो कि बहुत ही अच्छा रहेगा गेमिंग के लिए। आप अल्ट्रा सेटिंग्स के ऊपर 1080p पे गेम्स को एंजॉय कर पाएंगे स्मूथ FPS के ऊपर। और अगर आपको वीडियो पसंद आई हो दोस्तों तो सब्सक्राइब करना ना भूलें मेरे चैनल को और बेल आइकन को भी प्रेस कीजिए नोटिफिकेशंस को पाने के लिए। और माफी चाहूंगा इस बार वीडियो को इतना डिले करने के लिए। आई वाज सफरिंग फ्रॉम वेरी हाई फीवर और अभी भी मैं पूरी तरह रिकवर नहीं हुआ, बट स्टिल काफी डेज हो गए, सो वी हैव टू पोस्ट समथिंग। तो ये थी आज की वीडियो और इसी के साथ मिलते हैं दोस्तों अगली वीडियो में। टिल देन चीयर्स।